गाइस, ये जो बोर्ड में आप देख रहे हैं, अगर आपके पास भी गाड़ी BS6 है, डीजल है, तो उसमें ये आपको देखने को आज नहीं तो कल मिलेगा। DEF एरर मीटर में आपको मिलेगा। DEF एरर, डोज माल फंक्शन, रॉन्ग इनकरेक्ट DEF। DEF मतलब डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड यूरिया। DEF लेवल लो, नो स्टार्ट। यहाँ पे किलोमीटर लिखा रहेगा 50, 60, 100, 200, 300, 1300, 1400, 2400। जब गाड़ी में 3-4 लीटर, किसी में 5 लीटर यूरिया बचता है, उसके बाद से ये लाइट आनी शुरू हो जाती है। DEF लेवल लो, नो स्टार्ट, इतना किलोमीटर लेफ्ट, मतलब कि आपकी गाड़ी अब इतने किलोमीटर चलेगी। उसके बाद गाड़ी जैसी आप बंद करेंगे, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो जब कोई भी आदमी चलाता है और इस लाइट को इग्नोर करता है, तो फिर जब वो इग्नोर करने के बाद जब उसका किलोमीटर का रेंज खत्म हो जाता है, तब फिर जब खड़ी करता है, तब उसकी गाड़ी में ये लिखा आता है, री स्टार्ट डिनाइड। स्टार्ट डिनाइड, री स्टार्ट डिनाइड मतलब आपकी गाड़ी चल रही है, आपकी गाड़ी में यूरिया खत्म हो गया है, आपकी गाड़ी चल रही है, आपकी गाड़ी में यूरिया खत्म हो गया है, तो री स्टार्ट डिनाइड, गाड़ी स्टार्ट है तो उसमें री स्टार्ट डिनाइड लिखा हुआ आएगा। अगर आपने इसको देख लिया तो ठीक है। अगर आपने इसको इग्नोर किया और उसके बाद आपने गाड़ी को बंद कर दिया, री स्टार्ट डिनाइड, ये जब गाड़ी आपकी स्टार्ट रहेगी उस कंडीशन में आपको ये मीटर में दिखेगा। अगर आपने इसको इग्नोर किया, गाड़ी आपने बंद कर दी, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, फिर ये नहीं आएगा, फिर आएगा स्टार्ट डिनाइड। स्टार्ट डिनाइड आएगा और इसमें आ सकता है फिल DEF, यूरिया खत्म हो गया, स्टार्ट डिनाइड आ गया, फिल DEF आएगा। अगर आपने यूरिया डाल दिया, हो सकता है आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाए, उसको रीसेट ना करना पड़े। जैसे आपकी गाड़ी डिस्टेंस खत्म हुआ, आपने गाड़ी बंद की, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं रही, स्टार्ट डिनाइड लिखा आएगा, फिर DEF आएगा, आप यूरिया डालेंगे, आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ तक गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर गाड़ी में कोई DEF लेवल की लाइट आ रही है, ये आ रहा है, तो आप यूरिया डालेंगे, आपकी गाड़ी सही हो जाएगी। अगर गाड़ी में DEF एरर आ रहा है, डोजिंग माल फंक्शन आ रहा है, रॉन्ग इनकरेक्ट DEF आ रहा है, लोग क्या करते हैं कि इसका जो सिंबल रहता है ऐसे ऐसे करके, ऐसा जो बना रहता है, उसको देख के या DEF से रिलेटेड कोई भी वार्निंग लाइट आती है, लोग सबसे पहले जाते हैं और यूरिया डलवा लेते हैं। उसके बाद फ़ोन करते हैं कि ऐसा ऐसा हो रहा था, हमने यूरिया डाल दिया, उसके बाद भी गाड़ी में प्रॉब्लम बनी हुई है। यूरिया की लाइट आ रही थी, हमने यूरिया डाल दिया। नहीं, यूरिया की लाइट नहीं, यूरिया की लाइट आपको तभी डालना है जब आपका DEF लेवल लो आएगा, रीस्टार्ट डिनाइड, स्टार्ट डिनाइड, फिल DEF ऐसा कुछ आएगा, तो ही आपको यूरिया डालना है, नहीं तो आपको यूरिया नहीं डालना। आपकी गाड़ी में फिर प्रॉब्लम है DEF टैंक, यूरिया का जो टंकी है उसमें अल्ट्रासोनिक सेंसर रहते हैं, उसमें उसका क्वालिटी बताता है, उसका लेवल बताता है, उसमें पंप रहता है। DEF पंप टंकी में ही पंप रहता है। अभी तो टैंक और पंप का जो रेट है लगभग 26-27 हज़ार रुपये, वो सेम है। पहले पंप आता था 15-16 हज़ार का और टंकी पूरी पड़ती थी 35 हज़ार की। उसमें कोई भी प्रॉब्लम रहता है तो उसकी शुरुआत होती है टंकी से, उसमें जो मोटर लगी रहती है उससे, उसमें जो वायरिंग लगी रहती है उससे। DEF का पाइप बहुत पतला पाइप रहता है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आएगी तो फिर DEF की किसी भी लाइन में कोई प्रॉब्लम आएगी तो DEF एरर, डोजिंग माल फंक्शन, रॉन्ग इनकरेक्ट DEF लिखा हुआ आएगा और उसके साथ में रेंज दिया रहेगा। रेंज के साथ गाड़ी सिर्फ आपकी उतनी किलोमीटर चलेगी, उसके बाद आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। उस कंडीशन में क्या होता है, जब गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है तो यूरिया डालने से भी वो नहीं होगी, उसको फिर चेक करना पड़ता है। उसमें फिर एक सिस्टम दिया 50 किलोमीटर डिस्टेंस, 50 किलोमीटर डिस्टेंस देंगे, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट होगी, उसके बाद ही जो काम उसमें करना। तो कौन कौन से कंपोनेंट इन्वॉल्व होते हैं आप देखना, जब भी आपकी गाड़ी में ऐसा कुछ आएगा तो ये कुछ चीज़ें जो आपको हमेशा कंपनी द्वारा, मैकेनिक द्वारा, जहाँ भी आप काम कराएंगे, DEF टैंक, या तो आपकी गाड़ी का टंकी बदला जाएगा या तो उसका मोटर विथ पाइप बदला जाएगा। डोजिंग मॉड्यूल, टंकी से जो यूरिया सप्लाई होता है
वो पाइप के थ्रू E80 DPF में जाता है और उस पर एक डोजिंग मॉड्यूल लगा रहता है जिसको डोजर पंप भी लोग बोलते हैं, उसके थ्रू स्प्रे होता है। और फिर जब जो डीजल जलता है धुएं के साथ वो यूरिया उसमें मिक्स होगी और फिर वो उसको क्रिस्टलाइज करता है जो भी धुआं रहता है। तो उसमें आपका डोजिंग मॉड्यूल रहेगा। फिर उसी सिस्टम में नॉक सेंसर भी अगर आपका खराब हो गया है, नॉक सेंसर सेंस करता है कि जो इसका कन्वर्जन है वो सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। नॉक सेंसर, PM सेंसर, ये कोई भी चीज़ खराब होगी इसके भी कोड आएंगे, तो उसके साथ में DF एरर आपका आएगा। DPF यूनिट डीजल पार्टिकुलेट फिल्टर साइलेंसर टाइप रहता है जो इंजन के साइड में लगा रहता है एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड के जस्ट बाद टर्बो के पीछे। DPF यूनिट ये जितना भी केमिकल रिएक्शन होता है यूरिया और धुएं का, यूरिया और एग्जॉस्ट का, वो सारा इसी में होता है। DPF यूनिट और E80 के अंदर ही होता है। अगर वो उसका जो कन्वर्जन है वो सही नहीं होगा तो आपकी गाड़ी में ये लाइटें आ जाएंगी। तो DPF यूनिट डीजल E80 एग्जॉस्ट आफ्टर ट्रीटमेंट सिस्टम, ठीक है, ये दोनों साथ में रहते हैं। जितना भी इसमें वायरिंग है, क्योंकि जो भी कंपोनेंट हैं वो इलेक्ट्रिकली कनेक्टेड रहेंगे, वायरिंग के थ्रू, ECU के थ्रू वो कंट्रोल होंगे, तो उसमें कहीं ना कहीं पे फ्यूज रहता है। SCR के फ्यूज रहते हैं, डोजिंग मॉड्यूल, पंप, तो उसका फ्यूज रहेगा, वो भी आपको चेक करना पड़ेगा। ऊपर दिए गए सेंसर की वायरिंग, ये वायरिंग क्या है कि ये जितने भी वायरिंग रहते हैं, नॉक सेंसर, PM सेंसर, यूरिया, उसका टैंक, ये सब अंडर बॉडी में रहता है। तो कई बार उसको कुत्ते काट देते हैं, जैसे गाड़ी खड़ी है कुत्ते नीचे रहते हैं, वो उसको अक्सर इन सेंसरों को काट देते हैं और सेंसर बड़े महंगे आते हैं, 20,000, 25,000, 15,000 के आते हैं, वायरिंग आती है, तो उसको काट देते हैं। उसकी वजह से आता है खराब यूरिया। यूरिया अगर आपने, कंपनी जो यूरिया बोलती है वो उस कंपोनेंट के साथ टेस्टेड रहता है। अगर आपने किसी ऐसी गाड़ी के जो यूरिया कार में डलता है तो कार वाला ही डालना है, आपने ले लिया ट्रक वाला और उसको डाल दिया कार में, तो वो फिर उसका सेंसर उसको ठीक से सेंस नहीं करेगा। उस कंडीशन में आपकी टंकी, मोटर, सारा चीज़ बदलना पड़ सकता है और बदलते ही हैं। तो खराब यूरिया अगर आपने डाला तो ये लाइटें आएंगी। यूरिया की टंकी में डीजल डाल दिया, अभी भी ये गलतियां होती हैं। नए नए लोग नई नई गाड़ियां लेते हैं, डीजल टंकी पेट्रोल पंप जाते हैं और उसमें कई बार यूरिया की जगह वो जहाँ पे यूरिया डलना है वहाँ पे वो लोग डीजल डलवा देते हैं। कई बार ये होता है कि थोड़ा सा डाल दिए, फिर समझ में आया, फिर निकाल दिए, मगर वो तब तक में चीज़ें खराब हो चुकी रहती हैं। इस कंडीशन में होता क्या, कई बार गाड़ी की वारंटी भी नहीं आती। जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मेरी वीडियो आती ही रहेंगी। और अगर आपकी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करके भी बता सकते हैं। हो सकता है मैं आपको अपने कमेंट सेक्शन में ही वो सारी चीज़ें लिख के दे दूं, बता दूं कैसे कैसे क्या क्या चीज़ उसमें हो सकता है। अगर आपकी गाड़ी का कोई लीगल केस भी चल रहा है, बहुत दिन से खड़ी है, तो भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। हो सकता है मैं कुछ ऐसे टिप्स आपको दे दूं कि आप वो केस जीत जाएं।